आईफोन रिपेयरिंग सीखकर महीने में 1 लाख रुपए तक कैसे कमाएं। आईफोन रिपेयरिंग एक ऐसा कोर्स है जो समय के साथ साथ देश विदेश में ही नहीं बल्कि भारत में भी बढ़ता जा रहा है। और इसकी वजह है कि आज हर एक व्यक्ति एक बेसिक फोन को छोड़कर आईफोन जैसे महंगे फोन को खरीद रहा है। पिछले कुछ समय में यह भी देखा गया है कि मार्केट में एक बेसिक फोन इंजीनियर्स तो बहुत हैं, लेकिन एक आईफोन स्पेशलिस्ट इंजीनियर बहुत ही कम है। इसी वजह से आईफोन इंजीनियर्स की डिमांड भी बढ़ती जा रही है। तो एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट के थ्रू एक ऐसा कोर्स लॉन्च किया जा रहा है कि अगर आप टेक्निकल बैकग्राउंड से नहीं भी हैं तो भी आप आईफोन रिपेयरिंग सीख सकते हैं। हम आपको लाइव प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के थ्रू रिपेयरिंग सिखा रहे हैं। हमारे यहाँ पे ट्रेनर हर एक स्टूडेंट को आईफोन रिपेयरिंग सिखाते हैं, जिसमें स्टूडेंट जब तक रिपेयर नहीं कर लेता है तब तक आपको ट्रेनर्स ट्रेनिंग देते रहेंगे। तो आपको आईफोन रिपेयरिंग कोर्स में बेसिक से लेकर एडवांस आईफोन रिपेयरिंग सिखाई जाएगी, जैसे फेस आईडी, CPU स्वैपिंग, डबल डेकर, eMMC IC रीप्रोग्रामिंग, डेड आईफोन रिपेयरिंग। ऐसे कई लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज पे आपको रिपेयरिंग सिखाई जाएगी। एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट के ट्रेनर्स आईफोन स्पेशलिस्ट हैं, यानी कि वो आईफोन सर्विस सेंटर्स पे काम कर चुके हैं। वो आपको नए पुराने टूल्स और मशीन्स के बारे में बताएंगे। उन टूल्स मशीन्स पे आपको रिपेयरिंग सिखाई जाएगी, जैसे OCA मशीन, मोबाइल फ्रीजर मशीन, DC पावर सप्लाई मशीन। आईफोन रिपेयरिंग कोर्स में आपको छोटे से बड़ा हर एक फॉल्ट प्रैक्टिकली रिपेयर करना बताया जाएगा, जैसे डिस्प्ले प्रॉब्लम, टच प्रॉब्लम, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर की प्रॉब्लम्स। इसके साथ साथ डेड आईफोन को रिपेयर कैसे करना है, ऐसे कई सारे फॉल्ट्स पे आप रिपेयरिंग करना सीखेंगे। तो अगर आप भी आईफोन इंजीनियर बनना चाहते हैं तो एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट के एडवांस आईफोन रिपेयरिंग कोर्स को आज ही ज्वाइन करें। मिलते हैं क्लास में। बाय।